आप लोगों ने भी कई लोगों के मुंह से ये सुना होगा कि 5G नेटवर्क के आने के बाद ये जो चिड़िया है वो गायब होने लगी है, या फिर यूं कहे तो ये चिड़िया खत्म होने लगी है। लेकिन ये बात पूरी तरह से सच नहीं है, क्योंकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक रिपोर्ट के हिसाब से 5G टावर से निकलने वाली ये वेव्स इतनी कमजोर होती है कि इससे चिड़िया के ऊपर ना के बराबर असर पड़ता है। तो अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि जब 5G नेटवर्क से चिड़िया को कुछ नहीं होता है तो ये चिड़िया गायब क्यों होने लगी है? तो इसका सीधा सा जवाब है, बढ़ता पोल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये बर्ड खत्म होती जा रही है। और इसका एक और बड़ा कारण ये भी है कि खेतों में यूज होने वाली पेस्टिसाइड्स भी इन बर्ड्स को खत्म करती जा रही है। लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।